चाचा का बेटा कुकू और गौरी कवरी का बेटा जग्गू कबूतर चाचा की दुकान पर बैठे हुए थे। जब कबूतर चाचा का ध्यान दूसरी तरफ जाता है तो कुकू और जग्गू कबूतर चाचा का एक समोसा चुरा लेते हैं और वहाँ से भाग जाते हैं। मम्मा देखें मैं आपके लिए क्या लाया हूँ। समोसा? मगर कुकू बेटा ये आप कैसे लाए हो? आपके पास तो पैसे नहीं थे। वो ये समोसा मुझे मेरे दोस्त जग्गू ने दिया है। उसकी मम्मा ने बनाए थे घर पर समोसे। मैं अभी जग्गू की मम्मा से पूछ कर आती हूँ। नहीं मम्मा, मैं तो मजाक कर रहा था। ये समोसा मुझे रास्ते से पैसे मिले थे। मैंने उन पैसों से आपके लिए समोसा ले लिया। कुकू बेटा सच सच बताओ, वरना मैं ये समोसा नहीं खाऊंगी। मैंने और जग्गू ने कबूतर चाचा की दुकान से चुराए थे ये समोसे। तो अब बोला सच मेरे बेटे ने। बेटा चोरी करना बुरी बात होती है। प्रॉमिस करो फिर कभी चोरी नहीं करोगे, फिर मैं ये समोसा खा लूंगी। मम्मा प्रॉमिस। फिर मम्मा चिड़िया वो समोसा खा लेती है। जग्गू बेटा ये समोसा तो बहुत स्वादिष्ट है। मम्मा जब कबूतर चाचा का ध्यान दूसरी तरफ गया तो मैंने चुरा लिया था ये समोसा। जग्गू बेटा क्या था अगर 2 चुरा लेते? मम्मा 2 ही चुराए थे, एक कुकू ले गया। जग्गू बेटा अगर चोरी करना तो चोरी की चीज दूसरों को ना देना। मेहनत से की हुई चोरी की चीज अपनी मम्मा के लिए ही लेकर आना। ठीक है मम्मा। गौरी कवरी अपने बेटे को चोरी करने पर मना करने की बजाय और भी हौसला बढ़ाती है। मम्मा मैं अपने दोस्तों से खेलने जा रहा हूँ। याद है ना बेटा कि चोरी नहीं करनी। हाँ मम्मा याद है। अपने घर से निकलता है। जग्गू भी आ जाता है। कुकू चल आज तोते मिठू के बाग से आम चुराने जाते हैं। यार जग्गू मैंने अपनी मम्मा से वादा किया है कि अब कभी मैं चोरी नहीं करूँगा। कौन सा वादा? चल तू, हम कौन सा मम्मा को जाकर बताएंगे। मगर मेरी मम्मा मुझसे पूछती हैं और मना करती हैं चोरी करने से। माफ करना दोस्त, मैं अब तुम्हारे साथ चोरी करने नहीं जा सकता। कुकू वहाँ से चला जाता है और जग्गू अकेला ही मिट्ठू तोते के बाग से आम चोरी करने निकल जाता है। जग्गू बाग में जाकर जी भरकर आम खाता है। वहाँ कोई भी ना था और 2 आम अपनी मम्मा के लिए लेकर घर वापस जाता है। मम्मा देखें आज आपका बेटा आपके लिए आमों की चोरी करके लाया है। अब तो मेरा बेटा कामयाब चोर बनने ही वाला है। मिठाइयाँ, फल, सब्जियाँ और दाना सब चोरी करेगा मेरा शेर जग्गू। दोनों माँ बेटा आम खा लेते हैं। मम्मा आज फिर जग्गू मिठू अंकल के बाग से आम चुराने गया था। उसने मुझे भी कहा आम चुराने को, मगर मैं नहीं गया उसके साथ। वहाँ टोकरी में आम रखे हुए हैं। मैंने अपने बेटे के लिए चोरी के नहीं मेहनत की कमाई से आम लिए हैं। मेरे बेटे जो भी चीज खाने को दिल करे मुझे बता दिया करो। उस जग्गू के बच्चे के साथ बात भी ना किया करो। ऐसे ही जग्गू का हौसला बहुत बढ़ जाता है। वो तो चोरी करना अब बहुत आसान समझता था। रोज की तरह आज फिर जग्गू कबूतर चाचा की दुकान पर बैठा हुआ था। जग्गू जैसे ही कबूतर चाचा की जलेबी चुराने लगता है, कबूतर चाचा उसे देख लेता है। चोर। कबूतर शोर मचाता है और जग्गू को पकड़ लेता है। अब तेरी माँ आकर तुझे बचाएगी। कबूतर जग्गू के 2 थप्पड़ लगाता है। बुलबुल जाओ इसकी माँ को बुला कर लाओ। बुलबुल जाती है और उसकी मम्मा को बताती है। हाय मैं मर गई, मेरा जग्गू चोरी करते पकड़ा गया है। जंगल के सारे पक्षी इकट्ठे हो जाते हैं। कबूतर भैया बच्चा है, माफ कर दो। अंकल जलेबी मैं अपनी मम्मा के लिए चुरा रहा था। मम्मा ने कहा था जलेबी चुराने का। गोरी अगर बच्चे को चोरियां करना सिखाओगी तो ऐसा तो होगा ही। सबके सामने गोरी और उसके बेटे की बेइज्जती होती है और फिर कबूतर बच्चा जानकर जग्गू को छोड़ देता है और वो दोनों माँ बेटा सबसे नजरें चुराकर घर चले जाते हैं। तो बहुत गर्मी चिड़िया, आज तो बहुत गर्मी है। पल पल में मेरा गला सूख रहा है। हाँ गोरी और कालू, अब तो गर्मी ऐसे ही पड़ेगी। सर्दियों के दिन खत्म, अब तो हमें ऐसे ही तेज धूप में उड़ना होगा। गोरी दोनों पति पत्नी चिड़िया के साथ भोजन की खोज में उड़ रहे थे, मगर कुछ देर उड़ने के बाद वो दोनों थक जाते हैं। चिड़िया अभी दाना लेने के लिए और कितना दूर जाना होगा? पता नहीं गोरी, दाना कहीं भी मिल सकता है, मगर हमें कड़ी नजर के साथ खोज जारी रखनी होगी। फिर वो तीनों दोस्त दूर दूर तक उड़ते हैं।
गोरी कवि की नजर अमरूदों के बाग पर जाती है। मिल गया चिड़िया, हमें भोजन मिल गया। जरा वो तो देखो, कितने सारे अमरूदों के पेड़। नहीं गोरी, हमें अभी भोजन नहीं मिला। वो अमरूदों का बाग एक तोते का है। अगर तुमने बाग से अमरूद चुराए तो वो तुम्हें लाठी से मारेगा। अगर हम मालिक को पता ही ना लगने दे तो कैसा रहेगा? नहीं कालू, मैं बाग से अमरूद नहीं चुराऊंगी। मैं अपनी मेहनत से दाना लाऊंगी। यही मेरी माँ ने सिखाया है। चोरी करना बुरी बात है। आप दोनों भी ना करें। कालू, चिड़िया को जाने दो, अपना भोजन ढूंढने। हम तो यही अमरूद खाएंगे। तुम दोनों चोरी करते पकड़े जाओगे और फिर बुरी तरह से पीटोगे। इसलिए चोरी का विचार छोड़ दो और मेरे साथ चलो और मेहनत का दाना खाओ। तुम रही छोटी सी कमजोर चिड़िया और हम कौवे किसी से नहीं डरते। जाओ जाओ, आगे की तरफ जाओ, हमें नहीं आना तुम्हारे साथ। ऐसा कहते हुए कालू कौवा और गोरी कवि अमरूदों के बाग के पास चले जाते हैं और रानू चिड़िया दाना ढूंढने आगे की ओर चली जाती है। वो रहा बाग का मालिक। मुझे लग रहा है वो तो गहरी नींद में सो रहा है। ये सही मौका है अमरूद चुराने का। गोरी, बिना कोई आवाज के धीरे धीरे अमरूद तोड़ना, कहीं मिट्ठू की आँख न खुल जाए। फिर वो दोनों पति पत्नी अमरूद तोड़ने लगते हैं। कालू तो धीरे से अमरूद तोड़ लेता है, मगर गोरी से गलती से एक अमरूद नीचे गिर जाता है और बाग के मालिक की आँख भी खुल जाती है। भागो कालू भागो, मिट्ठू जाग गया। चोर चोर, मेरे बाग में चोर घुस गए हैं। डंडा कहाँ है मेरा? कालू कौवा और गोरी कवि वहाँ से भागते हैं। तभी मिट्ठू तोता पास पड़ा हुआ पत्थर उठाकर उनकी ओर फेंकता है। वो पत्थर सीधा जाकर कालू कौवे की आँख पर लगता है। बच गए, आज तो ये बच गए शैतान कौवे। अगर फिर से आए तो छोड़ूंगा नहीं, मैं लाठी से मारूंगा। मैं अंधा ही हो जाता। शुक्र है जो पत्थर आँख को छूकर गुजर गया। हाँ, आँख फूटी तो नहीं है, सब देख पा रहे हो ना। अब छोड़ो ये सब, मजे से अमरूद खाते हैं। फिर वो दोनों मजे से अमरूद खाते हैं। चिड़िया भी अपना दाना लेकर लौट रही थी। तभी गोरी कवि चिड़िया से बोलती है, डरपोक चिड़िया, अगर तू भी हमारे साथ जाती तो ये मीठे मीठे अमरूद खा रही होती, ना कि ये सूखा दाना। मैं अपना सूखा दाना ही खाकर खुश हूँ। आप ही खाइए चोरी के अमरूद। फिर रानू चिड़िया वहाँ से चली जाती है। वो दोनों पति पत्नी फिर से अमरूद चुराने आ जाते हैं। गोरी, आज तो बाग का मालिक जाग रहा है, आज कैसे अमरूद चुराएंगे? कालू, तुम इंतजार करो, सुबह से रखवाली कर रहा होगा ये तोता। देखना, थोड़ी देर में सो जाएगा ये मोटी चोंच वाला। फिर वो दोनों कौवे वहीं बैठे इंतजार करते हैं। मिट्ठू तोता भी थक गया था। सुबह से बैठा नहीं हूँ, अब थोड़ी देर आराम कर लेता हूँ। कल पत्थर लगने से वो कौवे डर गए होंगे, आज नहीं आएंगे वो कौवे। ऐसे मिट्ठू तोता सो जाता है। तभी कालू और गोरी अमरूद तोड़ने लगते हैं। गोरी, तुम यही रुको, मैं जरा अपनी आँख का बदला लेकर आता हूँ मोटी चोंच वाले से। कालू जी, ध्यान से, कहीं ऐसा ना हो बदला लेने के चक्कर में खुद ही पिट जाओ। नहीं, डरने की कोई बात नहीं है, बस मैं ये रस्सी बांध कर आता हूँ। फिर कालू कौवा रस्सी लेकर मिट्ठू तोते के पास जाता है। वो मिट्ठू की टांगों में रस्सी बांधकर उसे पेड़ से बांध देता है। फिर वो मिट्ठू तोते को चोंचे मारता है। मिट्ठू तोता उठ जाता है। चोर, दुष्ट कौवे, मुझे मारते हो, रुको, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। पिछली बार मुझे पत्थर मारा था, दम है तो मुझे पकड़ के दिखाओ। मिट्ठू तोता जैसे ही उड़ने लगता है तो वो उल्टा पेड़ से लटक जाता है। मिट्ठू को उल्टा लटका देखकर कालू कौवा और गोरी कौवे खूब हंसते हैं। फिर वो दोनों कौवे अमरूद चुराकर वहाँ से भाग जाते हैं। बेचारा मिट्ठू तोता आवाजें लगाता है, मगर उसकी रस्सी खोलने वहाँ कोई भी नहीं आता। थोड़ी देर बाद रस्सी टूट जाती है और मिट्ठू तोता नीचे आकर गिरता है। दुष्ट कौवे, एक तो मेरे अमरूद चुरा रहे थे और ऊपर से मुझे भी रस्सी से बांध दिया। आज मैं इन्हें नहीं छोड़ूंगा, मैं अपना बदला जरूर लूंगा। रोता हुआ मिट्ठू तोता अपनी दोस्त चील के पास जाता है। अरे मिट्ठू, ये चोट कैसे लगी? तुम्हें किसने मारा है? चील दी, दो दुष्ट कौवे जो मेरे बाग से अमरूद चुराते हैं।
इस बार तो मुझे मार कर गए, रस्सी से उल्टा लटका दिया। बताओ दोस्त, मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकती हूँ? चील दी, बस कुछ ऐसा करो कि वो दुष्ट कव्वे हमेशा याद रखे और कभी लौट कर न आए। फिर चील मिठू तोते के साथ उसके बाग में चली जाती है। वो वहीं छुप जाती है। कालू चलो, आज तो ढेर सारे अमरूद लाएंगे। आज तो वो मोटी चोंच वाला आएगा ही नहीं, डर के मारे घर में छुपा बैठा होगा। फिर वो दोनों कव्वे मजे मजे से बाग में चले जाते हैं। आज मिठू तोते को ना देखकर वो बहुत खुश होते हैं। कालू कौवा और गोरी कौवी मजे मजे से अमरूद खाते हैं और तोड़ तोड़ कर नीचे फेंक रहे थे। मिठू सच कह रहा था, ये कौवे बहुत दुष्ट है। आज मैं इन दोनों को नहीं छोड़ूंगी। फिर चील बाहर आती है और वो उन कौवा और कौवी की खूब पिटाई करती है। कालू और गोरी तो उड़ भी नहीं पाते। बहुत मुश्किल के बाद वो अपनी जान बचाकर वहाँ से भागते हैं। कालू और गोरी, ये आप दोनों को क्या हुआ? कहीं ये अमरूद चुराने का कमाल तो नहीं है? सही कहा चिड़िया, ये सब केले चुराने का ही कमाल है। मिट्ठू के बाग में बड़ी जालिम चील है, हम भूल के भी नहीं जाएंगे।